ये बताइए आप छुट्टी लेकर कहाँ से आए? सऊदी रियाद से। सऊदी अरब से। तो आपकी ये कब से तबीयत खराब थी? 2 साल पहले से। 2 साल से। तो तुम ये बता रहे थे कि मैंने वहाँ बहुत ट्रीटमेंट लिया, उधर देखो बहुत ट्रीटमेंट लिया आपने। हमने वहाँ रियाद सऊदी में भी ट्रीटमेंट लिया, इंडिया में लखनऊ में भी लिया, गोरखपुर में भी लिया, कुशीनगर पडरौना में भी लिया, लेकिन कोई आराम नहीं मिला। अच्छा, इतनी जगह ले चले गए इंडिया में भी आप? हाँ, मगर कहीं कोई आराम नहीं मिला आपको? कुछ नहीं। अच्छा, हमारे यहाँ क्या दिन रोका हमने तुम्हें? 3 दिन हुआ आज। तो 3 दिन में कैसा लगा आपको? 90%। 90%। तो ये बताइए, ये शोल्डर वोल्डर भी तो सब जाम थे? एकदम। हाँ, ये जानते हैं ना अब? ठीक है। और माइंड कैसा आप तुम्हारा? बहुत हल्का। बहुत हल्का है। तो ये बताइए, जैसे सऊदी अरब के हमारे पास कई लोग आ चुके हैं, तो आप ऑल इंडिया के लिए या विदेश के लिए क्या मैसेज देंगे या अपनी तरफ से मैसेज दें हमें? जिनको भी जो भी तकलीफ है, जिस हाँ L4-5S1 ये सर्वाइकल जो भी दर्द है, जिस तरह का भी पेन है, वो आ सकते हैं। जी जी क्योंकि जब 3 दिन में मैं 2 साल का तकलीफ आराम फील कर सकता हूँ, जी जी। तो आप लोगों को भी आराम मिलेगा। और आप बहुत टेंशन में, आपसे क्या कह दिया है? बस क्या नाम है, ड्यूटी के लिए क्या बोल दिया? तो बस इस बार ठीक होकर नहीं आओ तो घर जाओ। घर जाओ। तो आप ये बताइए, जैसे मतलब कुछ लोग ये बताइए, जैसे हमारे भी पीछे पड़े हुए हैं कि तुम मतलब झूठ बुलवाते हो, धोखा देते हो। नहीं, ऐसे अफवाहों में किसी को पढ़ने की जरूरत नहीं है। एक बार आके यहाँ पे ट्राई लें, फिर आपको समझ में आ जाएगा क्या ट्रीटमेंट है।